हेलो हाय फैमिली, गुड मॉर्निंग। कैसे हो? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। तो फाइनली हमारा न्यू ब्लॉग आ चुका है। न्यू ब्लॉग में हम देखिए आज हम लेके आए हैं जामुन। किस किस को जामुन खाना है देख सकते हैं, खा लीजिए। और आज हम निकल चुके कहाँ, बिजली का बिल जमा करने जा रहे हैं। तो देख सकते हैं हम जा रहे हैं और बारिश भी हो रही थी। तो क्या करें, छाता लेके जाना ही पड़ा। तो देखिए जा रहे हैं। ये बरसात का मौसम आ गया है और देखिए हरा भरा सा लग रहा है, तो प्यारा लग रहा है। और यहाँ पे एक मंदिर